अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम बनाएंगे बटर चिकन। तो उसे बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है तो देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है 1 किलो चिकन, 3 प्याज मीडियम साइज़ के, 2 छोटे चम्मच सूखी मेथी, 1 चम्मच सौंफ, 1 चम्मच काली मिर्च, 1 चम्मच ज़ीरा, 2 चम्मच पिसा हुआ लहसुन अदरक का पेस्ट, 2 चम्मच सरसों का तेल। सरसों का तेल यहाँ पे हम चिकन को मैरिनेट के लिए यूज़ करेंगे। आप चाहे यहाँ पे ऑलिव ऑयल यूज़ कर सकते हैं। 8 से 10 छोटी इलायची, 10 से 12 लौंग, 1 बड़ी इलायची, 1 जावित्री का टुकड़ा, 2 दालचीनी के टुकड़े, 3 से 4 तेज़ पत्ते। मक्खन लिया है 200 ग्राम, 6 टमाटर लिए हैं बड़े साइज़ के, 1 नींबू, 1 चम्मच पिसी हुई और कुटी हुई लाल मिर्च मिक्स हुई, हरी मिर्च लिए हैं 4, नमक लिया है स्वाद अनुसार 1.5 चम्मच, धनिया पाउडर, दही यूज़ करूँगी 200 ml, क्रीम लिए, चुटकी भर ज़्यादा यूज़ करेंगे। ज़्यादा का हम इसलिए इस्तेमाल कर रहे हैं ताकि हमारी ग्रेवी में अच्छा रंग आ सके। आप यहाँ पे कश्मीरी मिर्च भी यूज़ कर सकती हैं इसकी जगह। अब हम बनाना शुरू कर रहे हैं। इससे पहले हम पेस्ट तैयार कर लेते हैं जो हमें चाहिए। यहाँ पे हम प्याज को काट कर पेस्ट तैयार कर लेंगे। इसी तरह से हम टमाटर को भी काट के पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो हम अपने चिकन का फर्स्ट मैरिनेट शुरू करेंगे। यहाँ पे हमने आधे चम्मच से भी कम नमक डालेंगे, साथ में लाल मिर्च पिसी हुई और कुटी हुई, 1 पूरा नींबू। ये हमारा फर्स्ट मैरिनेट है। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब आप चाहें तो इसे रात को बना के रख लें और सुबह को तैयार कर सकती हैं। तो इतने वो सेट होता है, हम यहाँ पे अपने मसाले कूट लेते हैं। यहाँ पे छोटी इलायची को हम कूट लेंगे चोट लगा के, साथ में जावित्री का टुकड़ा भी डाल के इसी के अंदर, ताकि इसका फ्लेवर और बढ़ जाए। छिलके थोड़े निकाल लेंगे। साथ में आधा चम्मच काली मिर्च लेंगे, तकरीबन आधा चम्मच ही है। इसी तरह से इसको कूट लेंगे, बाकी छिलके निकाल देंगे। अब ये मसाला हमारा तैयार है। एक पॉट में, जिसमें भी आप बर्तन आप ले लें जो इसमें आप बनाना चाहती हैं, जिसमें हमें अपनी ग्रेवी तैयार करनी है, उसको गर्म करने से पहले मक्खन डाल लेंगे। मक्खन जब भी डालें आप ख्याल रखें कि पॉट ज़्यादा तेज़ गर्म ना हो। इससे क्या होगा, आपका मक्खन जल जाएगा। तो इसके हल्के सा गर्म होने के बाद हम इसमें अपना मक्खन शामिल करेंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। इसके मेल्ट होने से पहले ही अब हम इसमें अपने मसाले जो हमने तैयार किए हैं, जावित्री, काली मिर्च और छोटी इलायची डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। छोटा बर्नर यूज़ करें, इसलिए ज़्यादा इसकी फ्लेम हाई नहीं है। और साथ में हम अपने तेज़ पत्ते भी शामिल करेंगे। 10 सेकंड के लिए इसे इस तरह से पकाएंगे, इसके मेल्ट होने तक मक्खन के। मक्खन मेल्ट हो चुका है। अब हम यहाँ पे अपना टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट शामिल करेंगे, इसको मिलाएंगे अच्छी तरह से। साथ ही थोड़ा सा नमक थोड़ा सा ये डालेंगे, चिकन में भी अपना नमक डाला है। और साथ में ही पिसी हुई और कुटी हुई लाल मिर्च पाउडर अच्छी तरह से मिला देंगे। दोस्तों ख्याल रखें, जब तक कि हमारी ग्रेवी हल्की आंच पे पकेगी ढककर, उसी तरह से उसमें साथ में ही हमारे चिकन भी तैयार होगा। ये हल्की आंच पे ही पकेगी। धीरे धीरे हमारी ग्रेवी तैयार हो रही है। हम यहाँ पे चिकन का सेकंड मैरिनेट शुरू करेंगे। तो यहाँ पे मैं सौंफ कूट रही हूँ, पहले इसको अलग से निकाल लेंगे। ज़ीरे को भी कूट लेंगे, आप चाहे पाउडर भी यूज़ कर सकती हैं। काली मिर्च को भी कूट लेंगे, इसको भी अलग से निकाल लेंगे। बड़ी इलायची को छोटी सी चोट लगा के खोल लेंगे ताकि इसके फ्लेवर भर आ जाए पकते वक्त। तो यहाँ पे मैंने 1 कटोरी में 6 चम्मच दही लेकर इसमें 2 चम्मच धनिया पाउडर, कुटी हुई और लाल मिर्च पाउडर जो हमने बनाई थी थोड़ी सी डालेंगे, क्योंकि हमारी ग्रेवी में भी है और चिकन में भी है। सौंफ डालेंगे जो हमने कूटी थी। लहसुन अदरक का पेस्ट 2 चम्मच, अच्छी तरह से मिला देंगे इसको। साथ ही काली मिर्च भी शामिल करेंगे, इसको भी अच्छी तरह से मिलाएंगे। अब चिकन में इस पेस्ट को डालेंगे। दोस्तों आप चाहे रात को ही मैरिनेट करके दोनों सुबह को बना सकते हैं।
साथ ही इसमें हम 1 बड़ा चम्मच सरसों का तेल शामिल करेंगे। इसको मिला देंगे अच्छी तरह से और उसको सेट होने के लिए छोड़ देंगे। जितनी देर ये सेट होगा, अब हम अपनी ग्रेवी देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, ग्रेवी पकनी शुरू हो चुकी है। थोड़ा मिला लेते हैं। इस बात का ख्याल रखें, जैसे कि हम पहले बोल चुके हैं, दोनों चीज़ें साथ में तैयार होंगी। ग्रेवी हल्की आंच पे पकेगी हमारी, यानी लो फ्लेम पे पकेगी, और उतनी देर में हमारा चिकन भी तैयार होता रहेगा। तो अब यहाँ पे हम मक्खन डाल के 50 ग्राम जो बचा था हमारा, वो भी इसमें शामिल करके इसे मिला देंगे और इसको लो फ्लेम पे छोड़ देंगे पकने के लिए। अब एक बर्तन में हम तकरीबन 30 ग्राम मक्खन डालकर इसके मेल्ट होने से पहले ही अपने तमाम साबित मसाले जो हमने तैयार किए थे और साथ में ज़ीरा मिला देंगे इसे अच्छी तरह से। फ्लेम लो पे रखिए ताकि मक्खन जले ना हमारा। देखिए मेल्ट हो चुका है। तो यहाँ पे अब हम अपना बाकी बचा हुआ लहसुन अदरक का पेस्ट जो बचा था वो डालेंगे इसमें। थोड़ा सा पानी शामिल करेंगे, मिला देंगे इसको, फुल ऑन कर लेंगे। बर्नर छोटा है तो घबराने की बात नहीं है। साथ में जो हमने प्याज का पेस्ट तैयार किया था वो शामिल करेंगे। इसको मिला देंगे अच्छी तरह से और इसके रंग चेंज होने तक हम इसको पकाएंगे बिना ढके। अब अपनी ग्रेवी देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, ग्रेवी में रौनक आ गई है। साइड में देख सकते हैं आप कि मक्खन आ गया है। ये लो फ्लेम पे ही पक रही है। अब हम यहाँ पे सूखी हुई मेथी शामिल करेंगे। थोड़ा मिला देंगे इसको अच्छी तरह से और ढक के छोड़ देंगे। जैसे कि आप दोस्तों देख सकते हैं, हमारा वो पॉट चेंज कर लिया हमने, क्योंकि हाँ वो बर्तन हमारे चिकन के लिए यहाँ से छोटा पड़ रहा था। तो ऐसी गलती आप ना करें। जब भी आप अपना चिकन बनाएं तो अपने पॉट के देख लीजिए कि आपके पॉट में आएगा नहीं आएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसका कलर चेंज हो चुका है। प्याज का हमारा बिल्कुल पक चुका है ये। तो अब हम यहाँ पे अपना चिकन जो हमने मैरिनेट करके रखा था शामिल करेंगे। फुल ऑन कर देंगे गैस। इसको अच्छी तरह से मिला देंगे। अब ये सही हो चुका है। अब हम इसको ढक के पकने के छोड़ देंगे फुल ऑन पे। देखिए दोस्तों, अभी भी ये पकानी है। पानी है इसमें प्याज का। हमने इसमें बिल्कुल पानी शामिल नहीं किया है। जो जो भी आपको नज़र आ रहा है ये मसाले का है। इसके खुशक होने तक हम इसे पकाएंगे। ग्रेवी देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, हमारी ग्रेवी बिल्कुल तैयार है। बिल्कुल चेंज हो चुका है कलर। अब यहाँ पे हम तकरीबन आधी कैन क्रीम की डालेंगे। क्रीम को ज़्यादा हमें पकाना नहीं है, सिर्फ आधी कैन डालनी है। बाकी हम गार्निश के लिए यूज़ करेंगे। इसको थोड़ा मिला देंगे। लो फ्लेम पे रखी है हमने ग्रेवी अपने। साथ में हम ज़र्दे का रंग इसमें शामिल करेंगे। जैसे कि मैंने कहा था कि आप ज़र्दे की जगह आप यहाँ पे कश्मीरी मिर्च भी यूज़ कर सकती हैं। उसमें स्पाइस नहीं होता, सिर्फ उसके कलर के लिए, ग्रेवी में कलर आ जाए इसलिए इसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। तकरीबन हम इसको 1 या 2 मिनट के लिए लो फ्लेम पर रखेंगे। उसके बाद गैस ऑफ कर देंगे। हमारी ग्रेवी तैयार हो जाएगी 2 मिनट बाद। जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारा जो बिल्कुल पानी खुशक हो चुका है। देखिए बिल्कुल खुशक हो चुका है, बिल्कुल तैयार है ये। आप देख सकते हैं कि बोटियों में कलर भी आ चुका है। आप चाहें इसे पलटकर और 10 मिनट के लिए छोड़ सकते हैं, जिससे कि और भी आपका कलर अच्छा आ जाएगा बोटियों में। मगर हमें इतना ही चाहिए। तो अब हम यहाँ पे अपनी जो हमारी ग्रेवी तैयार हो चुकी है वो हम इसमें शामिल करेंगे। दोस्तों यहाँ पे हमारी ग्रेवी भी तैयार है और हमारा चिकन भी तैयार है। तो इसे ज़्यादा देर तक पकाने की ज़रूरत नहीं है। तकरीबन हम इसे लो फ्लेम पे इतनी देर तक पकाएंगे कि इसके मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं एक दूसरे से। इस तरह से अच्छी तरह से मिला देंगे। अब हम इसको ढककर
लो फ्लेम पर छोड़ देंगे। 2 मिनट बाद हम इसको सर्व करेंगे। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आप हमसे हमारे फेसबुक पेज को लाइक करके भी हमसे जुड़ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए खाइए पीजिए और खुश रहिए। अल्लाह हाफिज़।